कफ सिरप अमवात मामले से मुल्क में हड़कंप मच गया है। अब इस बात पर चर्चा तेज है कि कफ सिरप मासूम बच्चों के लिए कितनी महफूज है। इस दौरान WHO भी 22 बच्चों की अमवात के बाद हरकत में आ गया है। WHO ने हिंदुस्तानी हुक्काम से पूछा है कि जिन कफ सिरप से बच्चों की अमवात हुई, क्या वो सिरप दूसरे ममालिक में भी भेजी गई हैं? इंडियन अथॉरिटीज की जानिब से जवाब मिलने के बाद WHO मेडिकल प्रोडक्ट्स अलर्ट जारी करेगा। बताया जाता है कि मध्य प्रदेश में सिरप पीने से अब तक 22 बच्चों की मौत हो चुकी है, जबकि 5 बच्चे सीरियस हैं। इसके अलावा राजस्थान में भी अमवात हुई हैं। इस मामले को लेकर मरकजी हुकूमत भी संजीदा है। कसूरवारों पर शिकंजा कसा जा रहा है। ब्यूरो रिपोर्ट, दक्कन मीडिया।